बर्ड्स को स्नाइप करेगी। देखो मेरे गन सारे, ये तो हैवी, ये स्नाइपर राइफल है, हैवी स्नाइपर है। बताओ अपन तो पहले स्नाइपर राइफल से जाते हैं। कोई बर्ड की लेके रहते हैं सारे, बहुत दूर है ये राइफल, इसको मार। एक गया, एक तो गया और एक और ही आया। दो तो मार दिए, एक और है। अब हैवी स्नाइपर से मारते हैं। ये हैवी स्नाइपर है भाई, पता नहीं ये नहीं, ये भी नहीं है भाई, क्या हो रहा है। एक गया, दो गया, नहीं दो नहीं गए, दो नहीं, हैवी स्नाइपर से मेरे से कुछ इनको मारते हैं। तीन तो हो गए। अब डियर को स्नाइप करे, डियर नहीं, क्या करे क्या करे।